दसो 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 बोलो। अब क्या हाल है उस्ताद जी, ठीक वे? मैं नाल बजना यार तेरे यार बात निकल वैसे ये पीवे देते गनवे सा। अच्छा हाँ वाल सही है। मैं हूं तहराबाज। हमारे YouTube चैनल पाक ट्रैक्टर वर्क्स एंड व्लॉग को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन प्रेस करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। देख सकते हैं रूसी ट्रैक्टर बाकट वाला ट्राली भर रहा है। दोस्तों हमारी वीडियो पूरी देखा करें प्लीज़, लाइक क्या करें, सब्सक्राइब क्या करें, वीडियो हमारी पूरी देखा करें। शुक्रिया, सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया होगा कि हमारी पूरी वीडियो देखा करें। ये जी रूसी ट्राली भर रहा है। सेठ आप दे बिया सुना सेठ आप ठीक है? तबियत ठीक है, मजा है ना। मिट्टी ढोई पावे वाल करने पाना चौकी मिट्टी सटनी है। 150 ट्राली 50 ट्राली आज सटनी है। अच्छा सही सही। मजबूरी है, मेरे घर तबीयत खराब है, ऊन वजह है शाम को माए घर वजह आज। अच्छा आज घरा को तैयारियां नहीं में। ये सही रूसी चलता पे, रूसी पाक काटाला रूसी। अभी सुना दिल पर जानी आबिद। अच्छा कोई ना सेठ
बैठा पे साडा सेठ तेरे वे कर से और हाँ कर, और हाँ थोड़ी बस चाह दे। बस कर बस, ओ बस पीछे तले लाए वैसे चार हुण तो सही चांदी खड़ी है हैं, हुण तो सही चांदी पई है। पहले रिंग पा गिने आ, पहले रिंग पा गिने आ, सवेर को चाहिए हुआ हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। शुक्रिया।